ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम वऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हमदन ला शरीक लहू अला एहसानिही इलैना وفضله علينا أبى الله عز وجل للحق إلا إتماما وللباطل إلا زهوقا الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجلا في سلطانه وعظما في أركانه وأحاط بكل شيء علما وهو في مكانه وقهر جميع الخلق بقدرته وبرهانه حميدا لم يزل محمودا لا يزال مجيدا لا يزول مبديا ومعيدا وكل امر اليه يعود الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولايه امير المؤمنين والائمه عليهم السلام ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على أشرف الخلق سيد المرسلين أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا اس مجلس کی قبولیت گناہوں کی بخشش دعاؤں کی اجابت امام کے ظہور کی تعجیل کے لیے مل جل کر باواز بلند صلوات پر محمد و آل محمد پر عظیم الشان خطبہ جس نے مولائی کائنات نے کوفے کے ممبر سے بیان کیا کہ جب آپ کے زمانے میں جمعے کے دن عید غدیر پڑی آپ ممبر پر گئے اور یہ خطبہ آپ نے بیان کیا تیسرے امام کے ذریعے سے یہ خطبہ آٹھویں امام تک پہنچا اور آٹھویں امام سے یہ شیخ طوسی تک پہنچا آپ نے مصباح المتحجد و صلاح المتعبد آپ کی مشہور و معروف کتاب ہے اس میں سب سے پہلے اس خطبے کو نقل کیا اس کے علاوہ پھر دیگر علماء نے وہیں سے نقل کیا ہے علامہ مجلسی امینی وغیرہ وغیرہ نے اللہ کی ایسی حمد کی لم یسمع بمثلہ اس سے پہلے کسی نے اس طرح کی حمد مولائی کائنات سے نہیں سنی تھی کل میں نے عرض کیا تھا کہ اس خطبے کو 21 حصوں میں 21 باب میں 21 فراز میں میں نے تقسیم کیا پہلا حصہ اس میں 5 جملے یعنی ہر باب میں جملے ہیں ان جملوں کو میں نے الگ الگ کیا ہے پہلے جملے پر کل گفتگو ہو چکی الحمدللہ الذی جعل الحمد من غیر حاجت منہ الی حامدی ہے حمد ہے اس اللہ کے جس نے حمد کو بنایا حالانکہ اسے حمد کرنے والوں کی ضرورت نہیں ہے اس پر میں عرض کر چکا دوسرا جملہ طریقا من طرق الاعتراف باللاہوتیته وسمدانیته وربانیته وفردانیته کیا حمد کو بنایا حل کیا کیا حمد نہیں ہے راستوں میں سے ایک راستہ ہے کس طرف یہ راستہ لے جاتا ہے طرق الاعتراف اعتراف اس کے دو معنی ہیں یا تو بمعنی اقرار ہے جسے اردو میں کہتے ہیں اس بات کا اعتراف کر لیا یعنی ایکسپٹ کر لیا اقرار کر لیا یا بمعنی معرفت ہے دونوں معنیوں میں یہ آیا ہے
उसके माने ये होंगे कि हमद नहीं है, अल्लाह की उलूहियत, समदानियत, परदानियत और उसकी रुबूबियत की मारफत का रास्ता है, या उसकी समदानियत और रुबूबियत के इकरार का रास्ता है, जो भी माने लें आप। मारफत बहरहाल अहम है, जब इंसान पहचानेगा तभी तो इकरार करेगा कि वो एक है। तो इस हम जो हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये सिर्फ अल्फाज का खेल नहीं है, इस अल्फाज में क्या क्या है उस पर तवज्जो देने की जरूरत है। मारफत का रास्ता अल्लाह की समदानियत। उलूहियत के हवाले से कल मैंने अर्ज किया कि इसके माने नहीं अर्ज करने हैं, समदानियत अल्लाह की समदानियत क्या है। कल मैंने हल्का सा इशारा किया था कि ये मसदर जाली है समद का, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, अल्लाह समद है। आम तौर से उर्दू में इसका तर्जुमा किया गया बेनियाज, यानी अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है। समद के जो और लुगत के माने थे वो मैंने आपके सामने अर्ज किए थे। इस दिन में एक हदीस थी छठे इमाम से, जब फिलिस्तीन का एक गिरोह आया था इमाम के पास, मुख्तलिफ सवाल किए थे, उसके बाद उन्होंने समद के बारे में इमाम से सवाल किया था। आपने फरमाया समद की तफसीर यह है, ये है इसमें खमसतो अहरूफिन, पांच हरूफ हैं। कल मैंने अर्ज किया था, अब गुफ्तगू शुरू हो रही है कि इमाम फरमाते हैं कि समद में पांच हरूफ हैं, हालांकि हम देखते ही हैं कि तीन हैं, समद स्वाद मीम दाल, मगर पांचवें इमाम ने कहा नहीं, इसमें पांच हरूफ हैं। कहां है पांच हरूफ? जबान से अदा करेंगे तो तीन हर्फ हैं, सुनने में तीन हर्फ हैं, लेकिन जब आप कुरान मजीद में देखेंगे तो आपको पांच हर्फ नजर आएंगे। वो कैसे? कि समद लिखा जाता है अलिफ लाम के साथ, असमद, अलिफ लाम स्वाद मीम दाल। तो इमाम फरमाते हैं समद में पांच हर्फ हैं। किस तरीके से? अलिफ लाम पढ़ने में नहीं आता, बोलने में नहीं आता, सुनने में नहीं आता। सुनने में समद आता है, पढ़ने में समद आता है, मगर लिखने में आता है, किताबत में आता है अलिफ लाम। अब इमाम फरमाते हैं फल अलिफो दलीलुन अला इन्नियते ही, ये जो अलिफ है जो बोलने में सुनने में नहीं आता मगर लिखने में आता है, ये दलील है अल्लाह की इन्नियत पर, यानी उसकी वजूद मुकद्दस पर। ये अलिफ उसके वजूद मुकद्दस, उसकी इन्नियत पर दलील है। तो यही अल्लाह का कौल है, शहद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह खुद गवाही दे रहा है कोई माबूद नहीं सिवाय उसके। तो ये अलिफ अल्लाह के वजूद मुकद्दस पर दलालत कर रहा, इन्नियत पर दलालत कर रहा। वज़ालिका इमाम फरमाते हैं वज़ालिका तंबीहुन व इशारतुन इलल गाइब, अंदर किल हवास। ये अलिफ बोलने में नहीं आएगा, सुनने में नहीं आएगा, मगर किताबत में आएगा। इससे इमाम ने किसकी तरफ कहा, इशारा किया कि जिस तरीके से अलिफ बोलने में नहीं आता, सुनने में नहीं आता, सिर्फ किताबत में, उसी तरीके से जात मुकद्दस परवरदिगार की वो हवास के इदराक से बाहर है, यानी हवास खमसा से उसको हम नहीं दर कर सकते, न आंखों से दिखाई दे सकता है, न कानों से सुनाई दे सकता है, न हाथ से उसे छू सकते हैं। ये नहीं कि उसे जाके मुसाफिरा करेंगे, गले लगेंगे, ये औरों का मजहब है जिन्होंने अहले बैत को छोड़ा, वो ये कहते हैं हम अल्लाह से मुसाफा करेंगे, जाके हाथ मिलाएंगे, उसे टच नहीं कर सकते हैं, हमारे हवास की पहुंच से वो बहुत दूर है। उसके बाद ये लाम दलीलु अला इलाहियत ही, अन्नहु हुवल्लाह, लाम उसकी इलाहियत की दलील है। अब इमाम फरमाते हैं वह अलिफ और लाम मुदगमान है, ये दोनों मिल गए हैं, मिल गए इस तरह से ला यज़हरान अलल लिसान, जबान से इनका जहूर नहीं होगा मगर किताबत में इनका जहूर होगा। अब एक खूबसूरत इस्तदलाल किया है इमाम अलैहिस्सलाम ने वजूद खुदा पर। अक्सर लोगों से खासकर कम्युनिस्ट हजरात, उनसे गलती हो जाती है, खुदा को समझना चाहते हैं, उसकी जात को समझना चाहते हैं, कहते कहां है उसकी जात,
हमें तो दिखाई नहीं दे रही, अगर मौजूद है तो हर मौजूद का दिखाई देना जरूरी है, क्योंकि हमें दिखाई नहीं दे रहा है इसका मकसद वो है ही नहीं। तो उस शुबे को किस तरीके से इमाम ने दूर किया है कि देखो जिस तरीके से अलिफ लाम मौजूद है मगर किताबत में मौजूद है, तलफ्फुज़ में मौजूद नहीं है, खुदा की जात मौजूद है अलिफ लाम की तरह, हवास से तुम्हारे दूर है, कहां पाई जाती? जिस तरह अलिफ लाम लिखने में आता है, किताबत में आता है, किताब में आता है, वैसे ही खुदा की जात को अगर समझना चाहते हो तो किताब खुदा को देखो, किताब खुदा खुदा की आयतें हैं, जात खुदा में गौर ना करो, आयात खुदा में गौर करो। गलती क्या हुई? खुदा की जात में गौर करने लगे, जब खुदा की जात में गौर करने लगे तो पगला जाएंगे या बेदीन हो जाएंगे, जात समझ में नहीं आ सकती, जात में गौर मत करो। इसी वजह से हदीस में आया मन तकल्लमा फिल्लाह हलका, जिसने अल्लाह के बारे में गुफ्तगू की हलाक हो गया, गया काम से, अल्लाह का तुम्हें समझ नहीं आ सकता, अकले हैरान है उसकी जात को नहीं दर कर सकते। हां अगर उसको समझना चाहते हो तो उसकी आयात में गौर करो, उसकी सिफात में गौर करो। आयत खुदा क्या है? बहुत सी आयतें हैं अल्लाह की, उन आयतों को देखो, उस तक पहुंचो। सबसे बड़ी आयत क्या है? मौलाए कायनात फरमाते हैं मा लिल्लाह आयतुन अकबरो मिन्नी, कोई भी आयत अल्लाह की मुझसे बड़ी नहीं है। सबसे बड़ी आयत खुदा का नाम अली बिन अबी तालिब है, अली के दर पर आओ खुदा तक पहुंच जाओगे। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इससे इमाम ने सद्दाल किया कि अलिफ लाम, अलिफ लाम में जो अलिफ लाम जो लिखने में आता है, दलील अला अन्न अल्लाह सुभानहू अज़हरा रुबूबियत फी इब्दाइल खल्क, अपनी रुबूबियत को उसने कहां जाहिर किया? मखलूकात को पैदा करके जाहिर किया। उसकी जात तुम्हारी समझ में नहीं आ सकती, उसमें ज्यादा गौर नहीं करना वरना गुमराह हो जाओगे। तो समद में पांच हर्फ हैं, अलिफ और लाम के हवाले से अभी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। एक खूबसूरत मिसाल दी है इमाम ने समझाने के लिए। देखिए इमाम का फजल यह है कि ऐसी गुफ्तगू करते हैं कि आलिम भी समझ जाए, जाहिल भी समझ जाए। यह कमाल है इमामत की गुफ्तगू का। ऐसा नहीं कि गुफ्तगू ऐसी करते हैं सिर्फ बड़े बड़े उलमा समझें और जाहिल बेचारा कुछ ना समझ पाए, नहीं। इमाम ने बेहतरीन मिसाल दी। इमाम फरमाते फाइजा नजारा अबुद्दुन इला नफ्से लम यरा रूहू, जब इंसान अपने आप को देखता है तो कभी उसे अपनी रूह नजर आती है? गौर करें, अपने आप को देखता है तो कभी रूह नजर आती है? मगर नहीं, मगर रूह है। कौन बताता है रूह है? रजा हैदर बोल रहे हैं, ये बोलना बता रहा है कि रूह मौजूद है, ये हाथ हरकत कर रहे हैं, हाथ की हरकत बता रही कि रूह मौजूद है, चल रहे हैं, चलना बता रहा है कि रूह मौजूद है। मुर्दा कभी नहीं चलता, मुर्दा कभी नहीं बोलता, देख रहा हूं ये देखना बता रहा है कि रूह मौजूद है। जिस तरीके से इंसान जब अपने आप को देखता है तो उसे रूह नजर नहीं आती, लेकिन जब अपने हरकत को देखता है तो यकीन कर लेता एक ताकत है जिसकी वजह से हमारे बदन में यह हरकत है, यह तहर्रुक है, उसी का नाम रूह है। तो जिस तरह से रूह गायब है, बदन की हरकत दलील बनती है रूह गायब पर, वैसे अल्लाह भी गायब है, मुतलक है, ये कायनात की हरकत दलील बनती है। सूरज का वक्त के ऊपर निकलना, हवाओं का चलना, समंदर का जारी रहना, ये दलील है कि वो गायब मौजूद है, गायब नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। बहुत जल्दी जल्दी मेरे अजीजों, अलिफ लाम पर बात मुकम्मल हुई। अलिफ लाम लिखने में आएगा, पढ़ने में नहीं आएगा। जात खुदा को अगर समझना है तो उसकी आयात में गौर करो, आयतों को देखो। जब आयत खुदा इतनी बड़ी हैं तो खुद खुदा कितना बड़ा होगा? अहले बैत आयत खुदा हैं, उनके जरिए अल्लाह तक। उसके बाद फरमाते हो वह अम्मत स्वाद, स्वाद आया, इसके क्या माने, इसकी तरह इशारा है
देखिए इस तरह की बातें वही कर सकता है जिसका इल्म इल्मे लदुन्नी हो, यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ ऐसी बातें कर ही नहीं सकता, समझ में नहीं आएगा। जिसका इल्म इल्हामे इल्म हो वही वही बात कर सकता है। स्वास्थ्य मुराद किया उम्मा साहब फदलील अला अन्नहु अज़्ज़ा वजल सादिकुन, स्वाद इस बात की दलील है कि वो सच्चा है सादिक है। वकौलहु सिदकुन वकलामहु सिदकुन, उसका कौल भी सच्चा है कलाम भी सिदका है सच्चा है। वदा इबादहु इला इत्तबाए सिदके बिस सिदक ववादा बिस सिदके दारस सिदक, इस तरह की इबारत सिर्फ मासूम के दहन से जारी हो सकती है। अल्फाज वही है मगर तरकीब देखें क्या खूबसूरत तरकीब है। क्या इमाम फरमाते हैं ये स्वाद दलालत करता सिद्ध, सिद्ध कहते हैं उर्दू में सच्चाई को, जो सच बोले उसे सादिक कहते हैं। ये समद का जो स्वाद है ये दलालत कर रहा है कि अल्लाह सच्चा है सादिक है, उसका कौल भी सच्चा है उसका कलाम भी सच्चा है, कुरान भी समझे सच्चा है कलाम भी समझे। कलाम कलमे की जमा है, कौल और कलाम में फर्क क्या हो जाएगा? कौल कुरान मजीद, कलाम कलमे की जमा। कलमा किसे कहते हैं? जनाब ईसा को कुरान ने कलमतुल्लाह कहा है, यानी कलमा अल्फाज नहीं है, कलमा आयत खुदा है, कभी नबी की शक्ल में कभी इमाम की शक्ल में, तो उसका कौल भी उसका कलाम भी। आइम्मा उसका कलाम है, अंबिया उसका कलाम है, सब सच्चे सिद्क बिस्सिद्क, अपने बंदों को दावत दी इत्तबा की पैरवी की, किसकी पैरवी करो? सिद्क की पैरवी करो बिस्सिद्क सच्चाई के साथ, यानी सच्चों के साथ हो जाओ सच्चाई और पूरी ईमानदारी के साथ, बेमानी से नहीं कि जबान से दावा करें हम सच्चों के साथ हैं मगर अमल कुछ और कह रहा है। दाआ इबादहु अपने बंदों को दावत दी तुम इत्तबा करो, सिद्क की इत्तबा करो और बिल्कुल ईमानदारी से सच्चाई के साथ इत्तबा करो। सादिक किसे कहते हैं? क्या हम सादिक बनने की सलाहियत, हमसे मुराद इंसान गैर मासूम, सादिक यानी सच्चा बनने की सलाहियत रखता? नहीं, हम सच्चे नहीं हैं, बिल्कुल साफ साफ कह रहे हैं, हमारे अंदर इतनी पावर इतनी ताकत नहीं है कि हम सच्चे बन जाएं। सच बोलना और है सादिक होना और है, फर्क है। कोई ये ना कहेगा मौलाना का झूठ बोले सब झूठ बोलते, नहीं सच बोलना सादिक होना। इसी वजह से कुदरत ने कहा कि तुम सादिक नहीं बन सकते, हम मुतालबा भी नहीं कर रहे हैं, तुम्हारे अंदर इतनी कुवत नहीं है सादिक बनने की। तो कुरान ने क्या हुक्म दिया? या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूनु मा सादिकीन, ऐ मोमिनो तक़वा अख्तियार करो और सच्चों के साथ हो जाओ। ये नहीं कहा कुदरत ने कुरान ने, ऐ मोमिनो तक़वा अख्तियार करो वकूनु सादिकीन और सच्चे बन जाओ, सच्चे बनने का हुक्म है नहीं दिया है, कूनु मा सादिकीन सच्चों के साथ हो जाओ। सच्चे हमने बनाए हैं, तुम बना ही नहीं सकते, पैरवी करना तुम्हारा काम है। अब के ये कैसे सच्चे हम क्यों नहीं हो सकते? अब समझने की जरूरत है हम क्यों सच्चे नहीं बन सकते, कि वही अल्लाह ने सच्चा बनाया, गैर मासूम सच्चा नहीं हो सकता। सच्चा कहते किसे हैं? और कीजिए मेरे अजीजों, मैं अभी यहां आया, आने के बाद मैंने आपको खबर सुनाई मिसाल के तौर के ऊपर, कि जैसे मैं होटल से निकला, होटल मदर स्कूल से निकला, मैदी में कयाम है, ये बस एक मिसाल है और हकीकत नहीं है। एक एक्सीडेंट हो गया था, खुदा न करे किसी का, एक कार मोटरसाइकिल में एक्सीडेंट हो गया, ये मैंने आपको खबर दी। या तो एक्सीडेंट हुआ था या नहीं हुआ था, दो ही बातें हैं, तीसरी बात तो नहीं हो सकती। अगर एक्सीडेंट हुआ था तो हम सच्चे हैं, अगर नहीं हुआ था और हम कह रहे हैं कि हाँ एक्सीडेंट हुआ तो हम झूठे हैं। बहुत तवज्जो चाह रहा हूं, तो सच्चे होने के लिए हमें क्या करना है? हमारे कहने से एक्सीडेंट नहीं हुआ है, एक्सीडेंट खुद हुआ है अपने आप से हुआ, उसमें हमारे कलाम का कोई दखल नहीं है कि हमारे कहने से एक्सीडेंट हो गया, नहीं हमने खबर दी है।
तो सच्चा होने के लिए जरूर क्या है, जरूरत किस बात की कि हमारी खबर वाके यानी हकीकत के साथ हो, मुआफिक हो, मुताबिकन लिल वाके जिसे इल्मी इस्तेलाह में कहा जाता है, जो वाके हकीकत है उसके मुताबिक हो। हमने कहा एक्सीडेंट हुआ, वाके में अगर एक्सीडेंट हुआ है तो हम सच्चे हैं, और वाके में अगर यानी हकीकत में अगर एक्सीडेंट नहीं हुआ है तो हम झूठ बोल रहे हैं, हमने गलत खबर दी। तो जो सही खबर दे, कब सही खबर देगा? जब खबर वजूद में आए तभी तो सही खबर देगा, वाके के मुताबिक। वाके में उसका कोई दखल नहीं है कि कहने से एक्सीडेंट हुआ, तवज्जो चाह रहा हूं भाई, यही फर्क है हमारी सिदाकत में और लेबैत की सिदाकत में, आम इंसान के सच्चाई में और मासूमीन की सच्चाई में यही फर्क है। आम इंसान उस वक्त सच्चा होगा जब वाकई की पैरवी करे, वाकई की इत्तेबा करे, जैसा हुआ है वैसा बयान कर दे, होने में कोई दखल नहीं है, वाकई के होने में आम इंसान का कोई दखल नहीं, जैसा वाकया हुआ वैसे बयान कर दिया सच्चे हैं, खिलाफ वाकया बयान कर दिया झूठे हैं। हम में और मासूमीन यही फर्क है, हम वाके के पाबंद है सच्चा होने में, मासूम वाके के पाबंद नहीं, जो कह देते हैं वही हो जाता है। अगर ये कहते बच्चों तुम्हारे कपड़े दर्दी सिलने के लिए ले गया है तो वाके बदलेगा, रिजवान जन्नत आएगा तो दर्दी बनकर आएगा। अगर ये कहे कि ये क्या पा रहा है मेरे हाथों से, और आदमी कहे ये हाथ का धोवन है, लेकिन मासूम कहे ये तो हीरे जवाहरात है, तो हाथ का धोवन हीरे जवाहरात बन जाएगा। अगर ये नमाज पढ़ा दे जिंदा की तो फिर जिंदा जिंदा नहीं बचेगा। तो वाके के पाबंद नहीं, वाके इनका पाबंद है। इसी वजह से कुदरत ने कहा तुम सच्चे नहीं बन सकते, सच्चों के साथ हो जाओ तुम्हें नजात मिल जाएगी। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। वादा बिस्सिद्क, दार सिद्क, अल्लाह ने वादा किया इत्तबा करो सच्चों की, हम वादा करते हैं। वादा बिस्सिद्क, सच्चा वादा, इंसानों वाला वादा नहीं, लंबा लंबा वादा, इतना दे देंगे, इतना आ जाएगा, ये कर देंगे वो नहीं, अल्लाह का वादा, सच्चा वादा। किस बात का? दार सिद्क, सच्चाई के घर का वादा, और सच्चाई के घर का नाम जन्नत है। अब आप देखिए किस तरीके से इमाम ने, मैं गुफ्तगू समेटा हूं, स्वाद से मुराद क्या लिया, समद का स्वाद सिद्क, उसके बाद स्वाद के बाद क्या आता है समद में, मीम आता है। मीम किसकी तरफ इशारा? मीम से इशारा अल्लाह के मुल्क की तरफ है। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़िल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम, सबसे बड़ा बादशाह वही है, सबसे बड़ा बादशाह वही है। ये समद का मीम अल्लाह के बादशाहत को बयान कर रहा है, और समद का दाल कलमा फरमाते हैं उसके दवाम पर दलालत कर रहा है, यानी हमेशगी के ऊपर, हमेशा से है हमेशा रहेगा, उसे फना नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब देखिए गुफ्तगू में समेट रहा हूं, हम देखिए तरीकन मिन तुरकिल एतराफ बिल्लाहूतियत ही व समदानियत ही, हमद नहीं है, अल्लाह की समदानियत की मार्फत का एक रास्ता है। अब जो पांच माने यानी अलिफ लाम मीम और स्वाद वगैरह से लिए इमाम ने, उनको समेटूं तो इसका खुलासा ये होगा कि समद यानी सिफात, जो अल्लाह की सिफात होती है सलबिया और सबूतिया, जितनी भी सलबी सिफात हैं सबकी नफी समत के जरिए हो रही है, जितनी भी उसकी नफी, इसी वजह कहते हैं इसका उर्दू में तर्जुमा किया गया बेनियाज, समत यानी बेनियाज है, उसको किसी की जरूरत नहीं है। आप देखें खुदा की जो सिफात हैं उसका मजहर इंसान बनता है, अइमा बनते हैं, अंबिया अलैहिस्सलाम बनते हैं, ये शिर्क नहीं है, समझने की जरूरत है। अल्लाह की जात में कोई शरीक नहीं है, कोई शरीक नहीं, मगर सिफात का मजहर मासूमीन है। मिसाल के तौर पर खालिक अल्लाह है, अल्लाह के अलावा भी कोई खालिक है? नहीं, हुवल खालिक, खालिक सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है। मगर
ये सिफत खालकियत कहां से जहूर में आई, किसकी जात में जहूर में आई? आप ये हदायत सुना करते हैं, आल इमरान आयत नंबर 49, अन्नी अखलकु लकुम मिन अत्तीन का हयति तैर फान फको फी है फयकूनु तैरन बिइज़्निल्लाह, जनाब ईसा अन्नी अखलकु लकुम, मैं तुम्हारे लिए खल करता हूं, पैदा करता हूं, मिट्टी से एक परिंदा, फूंक मारता हूं परिंदा बन जाता है अल्लाह के इज़्न से। तो खालिक अल्लाह है, मगर जनाब ईसा क्या करे, अखलकु मैं भी खल करता हूं, मैं भी खल करता हूं। तो खालकियत का मजहर हजरत ईसा, अल्लाह समद है, बेनियाज है, उसकी बेनियाजी का मजहर कौन है? दुनिया में सभी मोहताज है, तवज्जो चाह रहा हूं, अल्लाह समद है, बेनियाज है, उसकी बेनियाजी का मजहर कौन है? खलील बिन अहमद इल्म उरूज के बानी हैं, खलील बिन अहमद, इनसे मौलाई कायनात के बारे में पूछा गया, बहुत हसीन जवाब दिया उन्होंने, ये कहते हैं एहतियाजुल कुल इलैह वा इस्तिग्नाहु अनिल कुल दलीलुन अन्नहु इमामुल कुल, सब के सब मोहताज हैं अली के, जितने सब अली के मोहताज, अली सबसे बेनियाज हैं, अली किसी के मोहताज नहीं, ये खुद इस बात की दलील है कि अली सबके इमाम हैं, जितने भी बड़े बड़े गुजरे हैं सब इमाम अली के मोहताज। जरूरत पे या अली पुकारा, आज उनके कुछ मानने वाले कहते हैं या अली बिदत है, भैया जिनके रास्ते पर चल रहे हो सारी जिंदगी वो या अली कहते रहे, और ये भी कहा लौला अलीयून, अगर अली ना होते तो मैं हलाक हो जाता, नहीं अली से सीख रहे हो, कम से कम जिनको मान रहे हो उनसे तो कुछ सीख लो, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। दूसरा जुमला हमदानियत बात रुबूबियत, यानी हम अल्लाह की रुबूबियत का एक रास्ता है रुबूबियत, ये भी मसदर जाली रब का। रब किसे कहते हैं? इब्ने मंजूर बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, इन्होंने डिक्शनरी लिखी है जिसका नाम है लिसानुल अरब, अरब की जबान, उसमें तमाम अरबी अल्फाज के माने उन्होंने लिखे हैं। वो कहते हैं रब युतलक़ु फिल लुगत अलल मालिक, रब का इतलाक लुगत में होता है मालिक के ऊपर, सैयद के ऊपर, मुदब्बिर के ऊपर, मुरब्बी के ऊपर, कय्यिम जो घर का जो मेन शख्स होता है जिसकी वजह से पूरा खानवादा चलता है, कमाने वाला दारोमदार खानवादे का जिसके ऊपर हो उसे कय्यिम कहते हैं, घर हो या मोहल्ला हो या मुल्क हो जो भी हो कय्यिम। वल मुनइम और नेमत देने वाले को भी रब कहते हैं, और रब अगर मुतलक इस्तेमाल हो बगैर इजाफत के तो अल्लाह के अलावा किसी के लिए जायज नहीं है, सिर्फ अगर रब कहें तो रब सिर्फ वो है, इसके अलावा कोई नहीं। हाँ इजाफत के साथ गैर खुदा कह सकते हैं, मतलब रब्बुल बैत कहा जाता है, इस घर का मालिक, बगैर इजाफत के इतलाक के साथ सिर्फ अल्लाह तबारक तआला कह सकते हैं। रागिब ने मुफरदात, रागिब बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, ये भी इनकी किताब है मुफरदात अल्फाज अल कुरान। इब्ने मंजूर ने लिसानुल अरब में तमाम अरबी अल्फाज के माने नकल किए हैं, रागिब ने उन अल्फाज के माने नकल किए जो कुरान मजीद में आए हैं। ये क्या कहते हैं सफा नंबर 336 पर, अर्रब फिलस अर्तरबिया, रब असल में तरबियत से है, रब कहां से है? तरबियत। वह इंशाउ शय हालन फहालन इला हद तमाम, तदरीजी तौर पर यानी दर्जा बदर्जा स्टेप बाय स्टेप किसी शख्स किसी शय या किसी शय को कमाल की मंजिल तक जो पहुंचाए उसे रब कहते हैं। अल्लाह रब है, तदरीजी तौर पर गेहूं छोटा सा दाना था, किस तरीके से दर्जा बदर्जा इस गेहूं को रोटी तक पहुंचा दिया उसने, इंसान किस तरीके से इंसान की तरबियत की, एक छोटे से बच्चे छोटे नुतफे से ले कितना बड़ा बना दिया, दर्जा बदर्जा इसे मुरब्बी कहते हैं। अब यहां पर थोड़ा गौर करने की जरूरत है, अब इतना वक्त नहीं है कि मैं और डिटेल में जाऊं, बोल रहा हूं मैं क्योंकि इसके बाद फरदानियत भी है, मैंने कहा 21 फराज हैं, उनमें से पहली फराज के भी ये जुमले अभी पूरे नहीं हो पा रहे हैं। हम्द उस अल्लाह की जिसने हम्द को बनाया, क्या बनाया? तरीक़ मिन तुरक एतराफ, हम्द नहीं है, एतराफ का रास्ता है उसकी समदानियत का, उसकी उलूहियत का, उसकी रब्बानियत का, उसकी फरदानियत को मैं छोड़ रहा हूं।
तीसरे जुमले की तरफ आ रहा हूं। पहला जुमला क्या था, हम्द को मारफत का जरिया बनाया। तीसरा जुमला क्या, वसबबन इलल मजीद मिन रहमतही, हमने हम्द को बनाया ताकि उसकी रहमत को और हासिल किया जा सके। जो अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहते हैं, तो इससे और उसकी रहमत मिलती है। कितनी रहमतें तो उसने फ्री में दे रखी है। अभी आपने दुआ पढ़ी रजब, या मन युती उमन सअला, या मन युती मन लम यसअलहु उमन लम यअरिफु तहन्नुनन मिन रहमा, जो मांगे उसे भी देता है, जो ना मांगे उसे भी देता है, सबको देता है, सबको अता करता है। और अगर तुम हम्द चाहते हो अल्लाह की, और अगर रहमत चाहते हो अल्लाह की, तो उसका रास्ता हम्द से जाता है। रहमत क्या है, कुरान ने कहा वह रहमती वसअत कुल्ला शय, हमारी रहमत हर शय के ऊपर छाई हुई है, हर जगह अल्लाह की रहमत मिलेगी। मुझे रहमत के सिर्फ दो मिसदाक आपके सामने अर्ज करने हैं, हर जगह अल्लाह की रहमत में दो अहम मिसदाक। क्या मकसद, यानी कुरान ने किसे रहमत खुदा कहा है, कुरान ने किसे रहमत खुदा कहा है। देखिए हम्द सबब है कि मजीद रहमत मिले, कुरान ने किसे रहमत कहा, हमारे नबी को रहमत कहा, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, मेरे हबीब हमने आपको आलमीन के लिए सिर्फ और सिर्फ रहमत बनाकर भेजा। जो नबी पूरे वर्ल्ड के लिए रहमत बनाकर भेजा गया हो, आज कुछ नादानों ने, कुछ जाहिलों ने उस नबी को आम इंसानों के लिए बाइस जहमत बना दिया। रहमत लिल आलमीन है, आलमीन के लिए रहमत है, सबके लिए रहमत एक ही है। दूसरा किसे, खुद कुरान ने कुरान को नेमत रहमत कहा, सूरह असर आयत नंबर 82, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شَفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا। कुरान में जो हम नाजिल कर रहे हैं, मिन अल कुरान, कुरान में से शफा है, रहमत है मोमिन के लिए, कुरान खुद रहमत, नबी भी रहमत और कुरान भी रहमत, दोनों रहमत है। अगर कोई कुरान के करीब आना चाहे, हम्द रास्ता है, हम्द सबब बनेगा। नबी की रहमत से इस्तेफादा करना चाहे, यही हम्द सबब बनेगी। रहमत खुदा, इस रहमत खुदा से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। बहुत से लोग मायूस हो जाते हैं, गुनाह करते हैं, यार परवरदिगार हमें तो नहीं बख्शेगा। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 53, कुल या इबादियल्लज़ीन असरफू अला अनफुसहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरु ज़ुनूब जमीअ, अगर इसराफ किया अपने नफ्सों पर, ना उम्मीद ना हो अल्लाह की रहमत से, अल्लाह तुम्हारे तमाम गुनाहों को बख्श देगा, तमाम गुनाहों को बख्श देगा। इन्नहु वल गफूरुर रहीम, वो गफूर भी है, वो रहीम भी है। वो तो बहाना तलाश करता है, छोटा सा बहाना दो, तुम्हारी खता माफ हो जाएगी, तुम्हारा गुनाह माफ हो जाएगा। खुलासा ये, कुरान भी रहमत, अहले बैत भी रहमत, मगर ये मगर क्या है, इस मगर का समझना बहुत जरूरी है। कुरान भी रहमत, अहले बैत भी रहमत, मगर ये रहमतें सबको नहीं मिलती। क्या मकसद सबको नहीं मिलती, सूरह तौबा आयत नंबर 124, वाइजा मा उन्ज़िलत सूरतुन, जब कोई सूरा नाजिल होता था, फमिनहुम मन यकूल, कुछ कहते थे, अय्युकुम ज़ादतु हाज़िही ईमाना, तुम्हें से कौन है कि जिसके ईमान में इजाफा हुआ, इस सूरे ने इजाफा किया हो, कौन है तुम्हें से, फम्मल्लज़ीना आमनु फ़ज़ादतुहुम ईमाना, जो मोमिन थे उनके ईमान में इजाफा हुआ। कुरान नाजिल हुआ, मोमिन ने सुना, उसके ईमान में इजाफा हुआ। अच्छा, उसके बाद दूसरी आयत, वहुम, वो खुश है, या सब शेरून, बशारत देते हैं एक दूसरे को। दूसरी आयत 125 सूरह तौबा, वमल्लज़ीना फी कुलूबिहिम मरज़ुन, जिनके दिलों में बीमारी है, ये हार्ट वाली बीमारी नहीं जिसका डॉक्टर ऑपरेशन करते हैं, ये कुरानी बीमारी है। इस बीमारी का नाम है निफाक, मुनाफिक से बढ़कर कोई बीमार नहीं है, उसकी रूह बीमार रहती। वमल्लज़ीना फी कुलूबिहिम मरज़ुन, वो लोग जिनके दिलों में बीमारी यानी मुनाफिक है, फज़ादतहुम रिज्सन इला रिज्सिहिम, जब वो कुरान सुनते हैं तो उनकी नजासत में और इजाफा हो जाता है। ये क्या, तो कुरान तो रहमत है, मगर मोमिन सुनता है तो उसका ईमान बढ़ता है, मुनाफिक सुनता है तो उसका नफाक बढ़ता है।
मोमिन के सीने में कुरान की आयत जाती है तो मुनव्वर हो जाते, यही कुरान के सूरे मुनाफिक के सीने में जाते तो अंधेरा और बढ़ जाता है। क्यों, किस वजह से? जैसा जर्फ होता है वैसा असर होता है। जैसे आसमान से बारिश होती है, ये बारिश का कतरा कीचड़ में गिरा कीचड़ बन गया, कुएं में गिरा कुएं का पानी बन गया, दरिया में गया दरिया का जूस बन गया, सांप के मुंह में गया जहर बन गया, सीप के मुंह में गया मोती बन गया। जैसा जर्फ होता है वैसा असर होता है। कुरान किसको फायदा पहुंचाएगा? नुनज्जिलु मिनल कुरान मा हुवा शफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। ईमान हो तभी कुरान शफा देगा, तभी कुरान रहमत बनेगा। तो जिस तरीके से कुरान रहमत है, अहले बैत भी है रहमत। मगर याद रखें, जैसा जर्फ होगा वैसा असर होगा। दलील क्या है? तवज्जो चार अहले तशरीफ फरमा मजालिस सुना करते हैं मुझसे बेहतर खुतबा से। कुरान जैसा जर्फ वैसा असर, वही असर जो कुरान का है बेअैन ही वही अहले बैत का असर है। रहमत है सबके लिए रहमत है, मगर जैसा जर्फ होगा वैसा ही असर होगा। इमाम हुसैन के खून का एक कतरा बीमार के ऊपर गिरता है तो उसे शिफा मिल जाती है, यही खून का कतरा इब्ने ज़ायद की रान पर गिरता है तो नासूर बन जाता है। पूरे तारीख आपके सामने है, यही इमाम का खून एक कतरा रान के ऊपर गिरा नासूर बन गया, यही खून का कतरा बीमार पर गिरा तो शिफा मिल गई। वह वजह क्या है? जैसा जर्फ वैसा असर। तो अगर रहमत खुदा से फायदा हासिल करना तो अपना जर्फ सही कर ले। माह मुबारक रजब वो अजीम महीना है कि जिसमें जर्फ आमादा होता है, तैयार होता है जर्फ, ताकि माह मुबारक रमजान की रहमतें और बरकतें हम ले सकें। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब मैं तारा, इतना वक्त नहीं है कि और डिटेल से जाएं। हम्द रहमत खुदा का सबब, कुरान भी रहमत है और अहले बैत भी रहमत है, मगर जिसका जैसा जर्फ होगा वैसा इन रहमतों का असर होगा। एक आयत की तरफ इशारा करना चाहता हूँ, अहम आयत है सूरह फातिर आयत नंबर 2। याद रखें मेरे अजीजों, रहमत अल्लाह के हाथ में, बंदों के हाथ में नहीं है, रहमत खुदा के हाथ में। मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नास मिन रहमतिन फला मुमसिका लह। अगर अल्लाह रहमत के दरवाजे किसी के लिए खोल दे तो कोई बंद करने वाला नहीं। अगर अल्लाह खोल दे दरवाजा तो कोई बंद करने वाला। वो मा युमसिकु फला मुरसला, और जिसको बंद कर दिया कोई खोल नहीं सकता। रहमत के दरवाजे अगर खोल दिए उसे कोई बंद नहीं कर सकता, अगर उसने बंद कर दिए तो कोई रहमत को भेज नहीं सकता। इसका मकसद ये, पूरा भरोसा खुदा की जात पर रखें, इंसानों से भरोसा अल्लाह। वो अगर देना चाहेगा तो कोई रोक नहीं सकता, अगर ना देना चाहे तो कोई दे नहीं सकता। रहमत सिर्फ अल्लाह के हाथ में। तो हम्द सबब है किस बात का? कि हम अल्लाह की मजीद रहमत को हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाह, कितने माने इसके अंदर पाए गए, नतीजा आज शायद मैं न दे पाऊं। चौथा जुमला आपकी खिदमत दर्ज कर रहा हूं, हम्द क्या है? क्या मौलाना फरमाया? तरीकन मिन तुरकिल एतराफ, मार्फत का रास्ता, सबबन इला मजीद बिन रहमते। चौथा जुमला, व महज्जतन लितालिब मिन फज़लिह। मामूली फरमाते हैं हम्द क्या है? महज्जा कहते हैं सीधे रास्ते को, सीधा रास्ता से महज्जा हम्द नहीं है। जो अल्लाह के फजल का तालिब है, फजल खुदा चाहता है, उसके लिए सीधा रास्ता हम्द खुदा है। अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का फजल। ये खुदा का फजल क्या? देखिए, एक अदल होता है और एक फजल होता है। फजल के माने क्या? फजल के माने हैं, रागिब ने मुफरदात में नकल किया है, फजल के माने अज़्यादतो अनिल इख्तिसाद, जो मियाना रवि में जो इजाफा हो जाता है उसे फजल कहते हैं। अदल और है, फजल और है। मिसाल आप सुना करते हैं, मजदूर को लाए तय किया, भैया 500 रुपए तुम्हें मजदूरी देंगे, सुबह 8 बजे से लेके 5 बजे तक काम करो। मजदूर आया 8 बजे से लेके 5 बजे तक काम किया, आपने 500 रुपए दे दिए, ये अदल है। 500 रुपए से कम दिए ये जुल्म है, 500 रुपए से ज्यादा दे दिए ये फजल है।
जिसे दुआ इस तरह से करनी चाहिए जैसा कि मासूमीन ने बताया, मेरे अल्लाह मेरे साथ अदल वाला मामला ना करता, आमिल ना बेफजले, अपने फजल वाला मामला। अगर अदालत का तराजू उसने नसब कर दिया तो गए काम से, हमारी नमाजें हमारे रोजे हमारी इबादतें नहीं हो सकता, फजल वाला मामला। अब एक बहस है इल्म कलाम में, बहुत दिलचस्प बहस है, इसकी तरह मैं इशारा करूंगा। इल्म कलाम में दो गिरोह बहुत ज्यादा आपस में लड़े हैं, अशायरा और मोतजला, सुन्नियों के हैं ये। अब मोतजला का वजूद तकरीबन नहीं रहा, अशायरा है सुन्नी अकीदे में अशायरा के पाबंद हैं, पर एक जमाने में बड़ा इनका उरूज था, दोनों में काफी चला करता था ये दोनों बहुत। हमारा इमामिया कहलाता है जिसका हमारा द्वार, वही अकायदे जो अहले बैत ने हमें तालीम दी। इल्म कलाम में एक बहस हुई है फजल यानी अल्लाह का सवाब, अल्लाह का जो सवाब है ये फजल खुदा है या इस्तेहकाकी है। क्या मकसद, अरे हम आपने नमाज पढ़ी माशाल्लाह से, रोजा रखा रजब में, यहां आए मजलिस के लिए, एक अच्छा काम किया आपने, नेक काम किया, जिस तरह वही मिसाल मजदूर को लेके आए, उसने मजदूरी की 500 का मुस्तहक हो गया। ये जो नमाज पढ़ी है, ये जो आपने नेक काम किया मजलिस में आए हैं, तो क्या हक हो गया राइट हो गया आपका कि अल्लाह आपको सवाब दे? अगर है तो कहेंगे कि सवाब इस्तेहकाकी है, यानी राइट है, हक है, हमने नमाज पढ़ी, हक हमारा बनता है कि अल्लाह दे, जो मजदूर ने मजदूरी की उसका हक है 500 रुपए उसे मिले, या नहीं, या नहीं हमारा कोई हक नहीं है, जो कुछ है वो अल्लाह का फजल है, हमने नमाज पढ़ी तो हक नहीं बना सवाब का, हाँ वो दे रहा है तो उसका करम है। मोतजिला की अपनी राय है, अशारा की उन्होंने राय मुझे नहीं जाना। अपने यहां भी इमामिया में उलमा ने अपनी अपनी राय दी है, जो मैं समझा हूं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, उससे बेहतर भी उलमा फजला यहां आते आप उनसे पूछ लीजिएगा कि जो आपने नेक अमल किया है ये सवाब आपका हक है या नहीं फजल है। मैं मिसाल दे रहा हूं ताकि बात बच्चों की समझ में आए कि इस्तेहकाकी और फजली क्या। मैं आया भावनगर में, खुदा ना करे, मिसाल दे रहा हूं, खुदा ना करे बीमार पड़ गया, आप मुझे लेकर डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर साहब ने चेकअप किया, मौलाना शुगर आपकी बहुत हाई है वगैरह वगैरह, ये दवा खाइए इतने वक्त और परहेज कीजिए, मीठा मत खाइए, ये ना खाइए वो ना खाइए। मैंने कहा ठीक है, तो कुछ अम्र दिया डॉक्टर, अम्र किया ने हुक्म दिया, कुछ नहीं किया नहीं रोका, ये दवा खाइए और ये खाना मत खाइए। हमने बड़ी ईमानदारी से डॉक्टर साहब के हुक्म की तामील की, यानी जो दवा उन्होंने दी थी टाइम पे दवा खाई और परहेज किया, और माशाल्लाह से 2 ही 4-5 दिन में ठीक हो गया। अरे ठीक हो गया तो डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर साहब मैंने आपके हुक्म की तामील की, जैसा आपने कहा था वैसा कहा, टाइम पे दवा खाई परहेज किया, मेरा हक है, मैंने आपकी इताअत की तो मेरा हक आपकी गर्दन पर है, आप मुझे दीजिए इनाम, आप मुझे इकराम दीजिए। अब बताइए हर अकलमंद क्या कहेगा, शायद मौलाना जो है थोड़ा सा खिसक गए हैं, मरीज का हक डॉक्टर पर नहीं है, अगरचे मरीज डॉक्टर की इताअत कर रहा है, डॉक्टर का कहना मान रहा है, कोई हक नहीं है मरीज का डॉक्टर पर, कोई हक नहीं है। हाँ ये और बात है कि अगर रजा हैदर गए डॉक्टर साहब का मुतालबा करने के लिए कि हक है मैंने आपकी इताअत की दे दीजिए कुछ, डॉक्टर भी बेचारा करीम है भाई मेहमान है, चलिए मौलाना मैं आपकी तरफ से दे रहा हूं, मेरा हक नहीं था उसका फजल था जो मुझे मिल गया। जिस तरह से एक हकीम और डॉक्टर की इताअत से हक नहीं बनता सवाब का अजर का इनाम, वैसे हम जितना भी अल्लाह की इताअत करें कोई हक नहीं है सवाब का, जो दे देता है वो उसका फजल है, उसका करम है, उसकी अता है। सलावत मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। पैंतालीस मिनट हो चुके हैं, 5 मिनट बचे हैं गुफ्तगू को समेटना, शायद आज नतीजे तक ना आपको ला पाऊं। फजल खुदा ये अल्लाह का फजल, सिर्फ अल्लाह के हाथ में और किसी के हाथ में नहीं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 73, कुल इन्नल फजल बियदिल्लाह, कह दीजिए मेरे अभी फजल अल्लाह के हाथों में, बियदिल्लाह
अल्लाह, फजल चाहते हो तो यदुल्लाह को तलाश करो, जहां यदुल्लाह मिलेगा वहां फजल खुदा मिलेगा। किसी ने दावा नहीं किया कि मैं यदुल्लाह हूं, सिर्फ एक कायनात में शख्सियत है जिसने दावा किया मैं यदुल्लाह हूं, मैं लिसानुल्लाह हूं, मैं वजहुल्लाह हूं, मैं नफ्सुल्लाह हूं। कौन कह दीजिए क्या इन्नल फजल बियदिल्लाह, फज अल्लाह की कुदरत में, अल्लाह के हाथों में। ये होती है मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता दे देता है, उसकी मशीयत है, उसकी मर्जी है, जिसे चाहे वो फजल से नवाजे। हकीकी फजल क्या है? फजल की बहुत सी किस्म है। हकीकी फजल क्या है? सूरह हदीद आयत नंबर 21, साबिकु इला मगफरति मिन रब्बिकुम, मुसाबिका करो, कंपटीशन करो, सबकत करो, पहल करो, इला मगफरति मिन रब्बिकुम, अपने रब की मगफरत की तरफ सबकत करो। व जन्नतिन अर्ज़ुहा का अर्ज़ समाए वल अर्ज़, और ऐसी जन्नत की तरफ पहल करो जो जमीन व आसमान से ज्यादा बड़ी है। उद्दत लिल्लज़ीन आमनु बिल्लाह व रसूलिह, ये जन्नत उन लोगों के लिए तैयार की गई है जो ईमान लाए, किस पर? अल्लाह पर और रसूल पर। ज़ालिका फज़लुल्लाह युती है मन यशा, ये अल्लाह का फजल है, जिसे चाहता है अल्लाह अता करता है। वल्लाहु ज़ू फज़लिन अज़ीम, अल्लाह बहुत अजीम फजल का साहिब है, मालिक है। तो फजल क्या है? जन्नत है। हकीकत में फजल वो है, लोग इमारतों पे लिखा देते हैं, बेशक लिखनी चाहिए, कुरान की आयतें इमारतों पर, हम मना नहीं कर रहे हैं, लिखा हाजा मिन फजल रब्बी, अब खुद ही जानता है ये रब का फजल है या किसी और का फजल है। लेकिन ये अजीम शान इमारत, ये फजल रब का मिसदाक के कामिल नहीं है, फजल रब जन्नत है, ऐसा कुरान ने कहा। वो मिल गई, समझे सब कुछ मिल गया। गुफ्तगु को मैं समेट रहा हूं एक आखिरी आयत के साथ, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 47। माशाल्लाह से आप मोमिनीन हैं, आपको खुशखबरी दूं, बशारत दूं, सूरह अहज़ाब 47 आयत नंबर 47, उसने ये खुशखबरी दी, वबशिरिल मोमिनीना, मेरे हबीब मोमिनों को बशारत दे दो, आपके लिए बशिरिल मोमिनीना, मोमिनों को बशारत दे दो, किस बात की? बेअन्ना लहुम मिनल्लाह फजलन कबीरा, कि अल्लाह की तरफ से इनके लिए बहुत बड़ा फजल है। फजल अल्लाह अकबर, जो अल्लाह सबसे बड़ा है, वो कह रहा है कि मोमिनों के लिए हमारा फजल बहुत ही बड़ा है। इंशाअल्लाह माह रजब में अल्लाह का फजल मिलेगा और जरूर मिलेगा। हमेशा हमेशा फजल खुदा का सवाल करना चाहिए, रजब में अल्लाह के फजल का सवाल करें, और जो अल्लाह के फजल का सवाल नहीं करता वो गरीब हो जाता है, फकीर हो जाता है, मोहताज हो जाता है। उसूल काफी जिल नंबर 2 सफा नंबर 467 ये हदीस है छठे इमाम से, काला मन लम यसअलिल्लाह अज़्ज़ वजल मिन फजले, जो अल्लाह से उसके फजल से सवाल ना करे, मेरे अल्लाह अपने फजल से अता फरमा, अपने करम से अता फरमा, जो इस तरह से सवाल ना करे, फकद इफ्तकरा, वो फकीर हो जाएगा, वो गरीब हो जाएगा। तो अगर गुर्बत का इलाज करना है, हमेशा अल्लाह से मांगे उसके फजल का वास्ता देकर, और फजल अल्लाह का इस अल्लाह ही के हाथ में है, किसी के हाथ में नहीं है, बेयदई उसी के हाथ में है। वसीला तलाश करना, बेहतरीन वसीला अहले बैत का जिक्र है, फजल खुदा हासिल करने। फिर कहते हैं वो मजलिस जिसमें दो आंसू निकल आए तो मजलिस कबूल हो जाती है, फजल खुदा शामिल हाल हो जाता है। मसाहिब का पढ़ना आसान नहीं है मेरे अजीजों, मरतबे बहुत बुलंद हैं, पढ़ने वाले के भी, सुनने वाले के भी, अल्लाह सबकी नियत से वाकिफ है। लेकिन ये जिक्र ऐसा है जो खुदा को बेइंतहा पसंद है, गुनाह बख्श देते हैं, माफ कर देता है। क्यों? ये जिक्र किसका है? उस मजलूम का जिक्र है कि जिसकी मजलूमियत पर कायनात का जर्रा जर्रा रोया है। हम आप जब मसाइब सुनते हैं तो रोते हैं, मगर जमाने का इमाम उसे वाकई करबला दिखाए जाते हैं, हम तो सुनते हैं, इमाम को वाकई करबला दिखाए जाते हैं। वला अब के अन्ना अलई का बदला दमूब दमन, करबला वाला हूं आपके ऊपर खून के आंसू रोते हैं, यहां पानी गिरता है,
जमाने के इमाम खून के आंसू रोता है। ये खून का आंसू रोना मुबालगा नहीं है, कोई हकीकत है। पहले इनकार करते थे लोग कि कैसे आंखों से खून गिरेगा, नहीं गिरता है। मैंने खुद डिस्कवरी चैनल पर देखा आंसुओं की वजह इंसान की आंखों से खून गिरते हो। एक करबला वालों, हम आपके ऊपर खून के आंसू रोते हैं। मुकाशिफे में एक चाहने वाला पूछता, मौला किस मुसीबत पर आप खून के आंसू रोते हैं? क्या अली अकबर की मुसीबत आपको खून के आंसू लाती? कहा नहीं, मुसीबत ऐसी अली अकबर जिंदा होता तो वो भी खून के आंसू रोता। मौला कासिम की मुसीबत जब जनाजे को पामाल कर दिया गया था, इसे याद करके खून के आंसू रोते हैं? कहा नहीं, मुसीबत ऐसी और कासिम जिंदा होते वो भी खून के आंसू रोते। कहा मौला और फिर अब्बास की मुसीबत जब बाजू खत्म हो चुके थे, इस मुसीबत को याद करके खून के आंसू रोते? कहा नहीं, मुसीबत ऐसी है अगर चचा अब्बास जिंदा होते तो भी खून के आंसू रोते। कहा मौला फिर ये बड़ी मुसीबत जब आका हुसैन के हाथों में 6 महीने के बच्चे का जिस्म था, तीर से उसको जख्मी किया गया, इस मुसीबत को याद करके आप खून के आंसू रोते? कहा नहीं, इस मुसीबत को भी याद करके खून के आंसू नहीं रोता। कहा आका फिर इस मुसीबत को याद करके खून के आंसू रोते हैं? लेकिन जब घोड़ों की टापों से हुसैन मजलूम का जिस्म पामाल कर दिया गया। कहा नहीं, इस मुसीबत को भी याद करके मैं खून के आंसू नहीं रोता। मसायब करबला खत्म हो गए, इमाम मना करते रहे। मौला किस मुसीबत को याद करके खून के आंसू रोते? इमाम तलब पर कहता, हाय शाम का बाजार, हाय शाम का दरबार, काली और फातिमा की बेटियां, का ना महरमों का मजमा। बयालमुल्लज़ीना ज़लम इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन इलाही बिहक ज़हरा व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर मुस्तौदबिया। परवरदिगार हमारी इबादत को कबूल फरमा। दुनिया में जहाँ कहीं अहले बैत के चाहने वाले हैं, सबकी जान व माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा। मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा। जो मुजाहिदीन मकामात मुकद्दसा की हिफाजत कर रहे हैं, सबको अपने हिफ्ज व अमान में ले ले। इस फर्श अज़ा पर दुनिया में जहाँ कहीं फर्श अज़ा बिछी हुई, हम में से जो भी बीमार है, मेरे अल्लाह मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में, ज़िक्र मज़लूम करबला के सदक़े में, सबको शफाए कामिल और आजिल अता फरमा। हम सब के उम्र में, रिस्क में, रोज़गार में बरकत अता फरमा। जो बे औलाद उन्हें औलाद फरमा, जिनकी औलाद उनकी औलाद को नेक और सालिह बना। उलमाए हक़ा की हिफाजत फरमा, दौरे माज़ूआ में ताजील फरमा। हम इतनी तौफीक में अपने इमाम को पहचान सकें, उनकी इताअत कर सकें। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना।